ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਔਖਾ ਕੰਮ ਹੈ ਅਟੈਚਮੈਂਟ ਡਿਟੈਚਮੈਂਟ ਨੂੰ ਦੇ ਕਨਸੈਪਟ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ। ਪਰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਦੀ ਜਾਨ ਬਚਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਫਿਰ ਇਹ ਸਿੱਖਣਾ ਪੈਣਾ, ਤੰਗ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ, ਪਰ ਟੁੱਟਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਟੁੱਟ ਗਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤਾਂ ਸਮਝ ਲਓ ਨਾ ਚੈਪਟਰ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਕਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਇੱਕ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਬਣਾਓ ਨਾ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਡਾਕਟਰ ਅਤੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਦਾ, ਵੀ ਕੈਨ ਨੋਟ ਸੇਵ ਏ ਪੇਸ਼ੈਂਟ। ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਬੀ ਦੇਅਰ ਐਜ ਫੈਮਲੀਜ਼, ਐਂਡ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਸਿੱਖਣਾ ਪਏਗਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਕਿ ਤੁਸੀਂ, ਮੈਂ ਇਸ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਤੰਗ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਅੱਜ ਵੀ ਤੰਗ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਟੁੱਟਦੇ ਨਹੀਂ ਹਾਂ। ਜੇ ਟੁੱਟ ਗਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਗਏ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮੋਟੀ ਗੱਲ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਾਉਂਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਅਸੀਂ ਤੰਗ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਅਟੈਚ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸਾਡਾ ਬੇਟਾ ਹੁੰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਪਿਆਰ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਪਿਆਰ ਦਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਜੀ ਅੱਜ ਪਿਆਰ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿਓ, ਨੋਬਡੀ ਕੈਨ ਡੂ ਇਟ। ਤੰਗ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਪਰ ਤੰਗ ਹੋ ਕੇ ਟੁੱਟਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹੁਣ ਤੰਗ ਹੋਣਾ ਅਤੇ ਟੁੱਟਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਫਰਕ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਸਮਝਣੀ ਮਤਲਬ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਨਾ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ, ਉਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕੋਨਸੈਪਟ ਨੂੰ ਸਰਵਾਈਵ ਕੀਤਾ ਕਿ ਡਿਟੈਚਡ ਅਟੈਚਮੈਂਟ। ਸਾਨੂੰ ਅਟੈਚਮੈਂਟ ਆਉਂਦੀ ਕਰਨੀ ਪਰ ਡਿਟੈਚਡ ਅਟੈਚਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਆਉਂਦੀ। ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਕੋਲ ਇੱਕ ਸਕਿੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ 'ਚ ਅਟੈਚ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਬਸ ਫਿਰ ਉਸੇ ਚੀਜ਼ 'ਚ ਹੀ ਅਟੈਚ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਉਸੇ ਚੀਜ਼ 'ਚ ਫਸ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਮਰ ਮਿਟਦੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਅਟੈਚ ਵੀ ਹੋਣਾ ਪਰ ਡਿਟੈਚਡ ਅਟੈਚ ਹੋਣਾ। ਹੁਣ ਰਿਅਲਾਈਜ਼ੇਸ਼ਨ ਯਹੀ ਆਤੀ ਹੈ ਬੈਠੇ ਬੈਠੇ ਕਿ ਆ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ, ਅਟੈਚਮੈਂਟ ਵਾਲਾ ਹਮਾਰੇ ਅੰਦਰ ਕੀੜਾ ਹੈ, ਦੈਟ ਸਕਿੱਲ ਹੈ, ਪੂਰਾ ਬੈਠੇ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਹੈ ਵੋ ਵੀਕਨੈਸ ਕਈ ਹੱਥ ਕੇ ਬਾਅਦ, ਪਰ ਅਟੈਚਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਤੋ ਯਹਾਂ ਬੈਠੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਤੇ। ਬਿਲਕੁਲ, ਬਟ ਓਨਲੀ ਥਿੰਗ ਇਜ਼ ਕਿ ਇਤਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਆਰ ਨਾਟ ਏਬਲ ਟੂ ਗੈਟ ਡਿਟੈਚਡ। ਯੈਸ, ਮਤਲਬ ਬਾਤ ਯਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਆਪਨੇ ਦੇਖਿਆ ਨਾ ਪਿੰਗਲਵਾੜੇ ਮੇ ਦੋ ਹੈਡ ਹੈ ਔਰ ਇੱਕ ਬਾਡੀ ਹੈ, ਉਹ ਮਤਲਬ ਰੋਜ਼ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਟੀ ਵੀ 'ਤੇ ਵੀ, ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਵੀ, ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ, ਹੈਂਜੀ, ਸੋਹਣਾ ਅਤੇ ਮੋਣਾ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਜਾਏ ਤਾਂ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਿਹਰੇ ਦੋ ਹੈ, ਦਿਮਾਗ ਦੋ ਹੈ, ਪਰ ਧੜ ਇੱਕ ਹੈ, ਹੈ ਨਾ। ਅਸਲ 'ਚ ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੋਡਿਪੈਂਡੈਂਸ ਦੀ, ਇਹ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕੋਡਿਪੈਂਡੈਂਸ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਟੈਚ ਹੋ ਜਾਈਏ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦਾ ਸਾਹ ਵੀ ਲੈਣ ਲੱਗ ਪਈਏ, ਪਰ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਚੀਜ਼ ਇਹਦੇ 'ਚ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਚਾਹੀਏ ਕੰਮ ਹੋ ਜਾਏ ਕੰਪਲੀਟ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹ 'ਚੋਂ ਡਿਟੈਚ ਹੋ ਸਕੀਏ। ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਅਟੈਚ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਡਿਟੈਚ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ। ਇੱਕ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਸਵਿੱਚ ਆ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਲਾਈਟ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਔਨ ਕਰ ਲਈ, ਜਦੋਂ ਨਹੀਂ ਲਾਈਟ ਚਾਹੀਦੀ ਔਫ ਕਰ ਲਈ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਔਫ ਨਹੀਂ ਜੇ ਆਪਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨਾ, ਫਿਰ ਸਮਝ ਲਓ ਕਿ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਨਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹ ਅਗਲੇ ਦਾ ਭਲਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਆਪਣਾ ਭਲਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਅਟੈਚਮੈਂਟ ਹੋਏ ਪਰ ਡਿਟੈਚਡ ਅਟੈਚਮੈਂਟ, ਜਿੰਨੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਓਨਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਿੱਛੇ ਆ ਗਏ, ਜਿੰਨੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਓਨਾ ਮਦਦ ਕੀਤੀ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਿੱਛੇ ਆ ਗਏ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਵਿੱਚੋਂ ਡਿਟੈਚ ਹੋ ਸਕਣਾ ਨਾ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ। ਪੇਨ ਇੱਥੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਅਟੈਚ ਤਾਂ ਹੋ ਗਏ ਪਰ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਮਦਦ ਕਰ ਲਈ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਡਿਟੈਚ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾ ਰਹੇ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਮਤਲਬ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਹੈ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਦੇਖੋ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਮਿਸ਼ਨ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਅਟੈਚ ਹੋ ਗਏ, ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰ ਲਿਆ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਉਸ 'ਚੋਂ ਡਿਟੈਚ ਹੋ ਕੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਨੈਕਸਟ ਪੈਂਡਿੰਗ ਵਰਕ ਪਿਆ ਹੋਇਆ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਅਟੈਚ ਹੋ ਗਏ, ਉਸ 'ਚੋਂ ਡਿਟੈਚ ਨਹੀਂ ਹੋਏ, ਤੁਹਾਡਾ ਪੈਂਡਿੰਗ ਵਰਕ ਇਕੱਠਾ ਹੋਈ ਜਾਣਾ। ਜਿਹੜਾ ਪੈਂਡਿੰਗ ਵਰਕ ਹੈ ਉਹ ਫਿਰ ਅਟੈਨਸ਼ਨ ਮੰਗਦਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਨਾ, ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਬ੍ਰੇਨ ਨੂੰ ਹੀ ਸਮਝ ਲਈਏ ਕਿ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨਾਲ, ਆਪਣਾ ਮਾਇੰਡ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਮਾਇੰਡ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਸਾਡੇ ਬ੍ਰੇਨ ਦੇ ਨਾਲ ਅਟੈਚ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਹ ਬ੍ਰੇਨ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹ ਮਾਇੰਡ ਦੀ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਇਹ ਉਦੋਂ ਹੀ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਮਾਇੰਡ ਨੂੰ ਬ੍ਰੇਨ ਨਾਲੋਂ ਅਲੱਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗ ਆਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਮੇਰੇ ਮਾਇੰਡ ਦਾ ਮੈਸੇਜ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਮੇਰੇ ਬ੍ਰੇਨ ਦਾ ਮੈਸੇਜ ਹੈ। ਸੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਚੀਜ਼ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਮੈਂ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਬਿਮਾਰ ਦਿਮਾਗ ਹੈ, ਰਾਈਟ। ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਡਿਟੈਚ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਡਿਟੈਚ ਹੋ ਕੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਦਿਮਾਗ ਨੂੰ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਬਿਮਾਰ ਦਿਮਾਗ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਮੈਸੇਜਿਸ ਸਾਨੂੰ ਭੇਜ ਰਿਹਾ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸਾਡਾ ਮਤਲਬ ਮੈਸੇਜਿਸ ਭੇਜ ਰਿਹਾ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਪਰ ਪੋਸੀਬਲ ਤਾਂ ਹੀ ਹੋਣਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਾਇੰਡ ਨੂੰ ਡਿਟੈਚ ਕਰ ਲਿਆ ਆਪਣੇ ਬ੍ਰੇਨ ਨਾਲੋਂ।
जे तुसीं उहदे विच ही मगन हो गए, मतलब उहदे विच ही जुड़ गए, तो फिर तो ब्रेन दिमाग खराब है, तो उहदे नाल माइंड भी खराब हो जाना है। ना ब्रेन ने माइंड नूं कोई सिखण देना, तो ना साडा माइंड जिहड़ा वह मास्टर माइंड बनना, फिर तो कभी अगे प्रोग्रेस कर ही नहीं सकना। हुण तुसीं आप देख लो कि जे एक धड़ होए तो दो जाना होण तो गल तो बनेगी नहीं, पर यह है कि एक करते रहना, करते रहना, ये एक टैक्नीक है जिहड़ी करन नाल आएगी। करो, अटैच होवो, अपना काम किया, फिर अपने आप नूं अटैच कर। जिवें हुण इन्हां दे ब्रदर ने इन्हां नूं एक सिक्का भेजिया, उस चीज़ ने इन्हां नूं इन्हां दे अंदर एक खलबली मचा दी, इन्हां ने उस चीज़ तों अपने आप नूं अटैच किया, तो नैक्सट राइट थिंग करन लग पे। इन्हां दी वाइफ ने समझाता कि जे दूसरा ब्रदर आके कुछ बोलता तुसीं उहदे विच नहीं इनवॉल्व होना, क्योंकि देखो साड़ी इनपुट तो बगैर दुनिया च कोई चीज़ अगे नहीं तुरदी। मैं नहीं मानता कि कोई लड़ाई, कोई मिशन, कोई दुनिया दा विच ये नहीं हुंदा कि तुसी कॉन्ट्रीब्यूट ना करो तो अगला बंदा सिर्फ कल्ला ही कर लवे, कल्ले दी पॉसिबिलिटी नहीं है। तुसी विच इनवॉल्वमेंट अपनी पाते हो तां जाके वो सारी लड़ाई जिहड़ी है उपर जांदी है। हुण तुसी की कर लिया कि तुसी जदों कोई लड़ाई होण लगी तुहाडा दिमाग कहिंदा कि इहदे विच पूरा पूरा कर, तुहाडा माइंड कहिंदा कि इहदे च ना फसी, नहीं तो बर्बाद हो जाएगा, उहदा तो नुकसान होना ही होना, नाल तेरा भी गर्क हो जाएगा। तूं अपने आप नूं डिटैच कर लै, इहतों अपनी इमोशन तो डिटैच कर लिया। इमोशनस आ रही अपने बीमार दिमाग तो, वह आनी गुस्से वाली, जैलसी वाली, घिरना वाली, बेजती वाली, शर्म वाली, तू इन चीज़ों तो बहर आ जा। अपना माइंड तेन कहता तू एक बार सॉरी मंग लै, तू कह जी अच्छा जी सॉरी मेरे को होगी गलती, मैं अगे तो मैं माफ़ी दौ, तो गल खत्म। हूँ तुम कर ही लिया कि तुम अपने ब्रेन खराब दिमाग तो अपने माइंड में डिटैच कर लिया, हुण तुहाडा माइंड जिहड़ा वर्क करना शुरू हो गया। जिन्नी देर तक उहदे नाल अटैच सी उह अपना काम ही नहीं सी कर रहा, उन्हें अपना फायदा उहदा अपना नुकसान देखना ही नहीं। हुण जिन्ने असीं लोकी हाँ अपना नुकसान इस करके करते हैं कि असीं स्पर ऑफ द मूवमेंट के उपर, ब्रेन की जिहड़ी मूवमेंट हुंदी है उहदे इनफ्लुएंस के अंडर आ जाते हैं। ब्रेन जो कहिंदा असीं उही कर लैंदे हाँ, तो उस तो बाद फिर साडा पछतावा ते साडी उह सर्कल फिर चल पैंदा। सो इट इज़ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, इट इज़ अ वेरी पेनफुल थिंग, बट इस पेन नूं सफरिंग नूं घटाना बहुत ही जरूरी है। वो घटेगी तां ही जदों आपां प्रैक्टिस करांगे। मतलब सपोज करो, हाँ जी, उहदे च मेरी फैमिली, मेरे बेटियां दा भी काफ़ी रोल है। असल च देखो जी, मोर द मैरियर, जे घर का एक मैंबर इनवॉल्व है तो रिजल्ट हौली हौली आएंगे, जे दो मैंबर इनवॉल्व हो गए तो होर थोड़ी जल्दी हो जाएगी, जे चार मैंबर इनवॉल्व हो गए तो रिजल्ट होर ज़्यादा आएंगे तो काम सौखा हो जाएगा। जिन्ने तुहाडे मैंबर घर के इनवॉल्व होणगे, जिन्ना तुसी बच्चियां नूं इनवॉल्व करोगे, जिन्ना तुसी घरदियां नूं इनवॉल्व करोगे, डोंट कंसिडर कि इन्हां नूं कदी फर्क नहीं पैना। मैं वो बंदे भी देखे चेंज होंदे जिहड़े कि बिल्कुल ऑपोजिट सीगे, पर इस मीटिंग च बैठ बैठ के वो अज साडी टीम दे सब तो स्ट्रोंग मैंबर हैगे आ, जिहड़े कि इस चीज़ नूं अपोज़ कर रहे सीगे। मैं वो बंदे देखे आ जिहड़े कि हरमीटेज दे कॉन्सैप्ट नूं अपोज़ कर रहे सी, अज वो सब तो स्ट्रोंग मैंबर हैगे आ। मैं वो जो बंदे देखे आ जिहड़े कि मैडिसन्स नूं अपोज़ करते सी कि मैडिसन जिहड़ी है ही साडे दिमाग नूं खराब करदी पई आ, अज वो मैडिसन्स नूं प्यार करदे आ। अमृतपाल एग्जाम्पल है। सो गल की है कि तुसी किसे नूं चांस दिओ। हुण आपां अपने आप नाल अटैच, अपनी बॉडी नाल अटैच हो गए, अपने सांवां नाल अटैच हो गए, उहदे नाल फिर अगों डर ही पैदा होणे आ। हुण जिहड़ा फीयर है वह आएगा ही कदों, जदों को डिपेंडेंस होएगी, किसी चीज़ पर डिपेंडेंस हो जाए, किसी पैसे पर को डिपेंडेंस हो जाए, किसी कार पर, किसी गड्डी पर, जिदे करके तुहाडी जान निकले, मतलब जिदे कुछ भी एक स्क्रैच पैन पर तुहाडी जान निकलती पई है ना, इहदा मतलब यू आर डिपेंडेंट, भावें मटीरियलिस्टिक चीज़ है। जे तुहाडे पदवी अहुदे दे विच किसी नूं फर्क पाता कि तुहानूं थल्ले करता ते किसी होर नूं तुहाडे तों उपर बॉस लगाता, ते तुहानूं जे अज तकलीफ हो रही है ना, इहदा मतलब तुसीं अपने अहुदे दे नाल अटैच हो। जे तुहाडे कोल चार सोर्सिस ऑफ इनकम घट गए ते तुहाडी दिल नूं होण लग पिया कुछ, इहदा मतलब तुसीं उस चीज़ नाल अटैच हो। मतलब ये तो कोई औखा नहीं है लभना। तो आप क्रॉस अडिक्शन की होंगी है, एक अटैचमेंट चो निकले दूजी च फस गए, दूजी चो निकले तीजी च फस गए, तीजी चो निकले चौथी च फस गए, किसी ना किसी इनवॉल्वमेंट चो फसे ही रहे। जे आप सबसटेंस अडिक्शन चो बाहर निकले तो रिलेशनशिप च फस गए, रिलेशनशिप चो बाहर निकले तो असी रिश्तेदारों फस गए, रिश्तेदारों चो बाहर निकले तो असी किसी सोशल सर्कल च फस गए, सोसायटी च फस गए। अच्छा हुण सोसायटी की कहती है,
जे तेरे पेशेंट बारे पता लग गया कि तू भाटिया हॉस्पिटल जाके इतने ट्रीटमेंट करा रहे हैं, तेरा इमेज डाउन हो जाएगा। हुण इफ यू आर अटैच टू योर इमेज यू विल नॉट बी एबल टू डू जस्टिफाई टू योर पेशेंट। हुण तुसीं ये देखना कि तुसीं किस चीज़ नाल अटैच हो, वो अपने इमेज नाल अपने आप डिटैच करो। तुसीं कहो जी आपां नूं इमेज नहीं इंपोर्टेंट, सानूं तो साडा बच्चा इंपोर्टेंट है, सानूं तो साडा हसबेंड चाहिए। सो कोई फर्क नहीं पैंदा दुनिया कित्थे की आंदी है, तुहानूं दुनियादारी जिहड़ी आ उत्तों आज़ादी मिल गई। सो हमेशा ही एक पॉइंट रखो कि मैं आज अटैच हो रहा कल नूं डिटैच होण वास्ते। मतलब जदों तुसीं अटैचमेंट किसी चीज़ च जाओ ना, पहले ही प्रिपेयर करके जाओ कि इस नैक्सट मूवमेंट पर जदों ये काम पूरा हो जाएगा ना, उदों इहदे नालों मैं डिटैच हो जाऊँ। जिवें असीं अपना काम करते हैं, जे मैं एक पेशेंट नाल अटैच हो गया, डू यू थिंक कि मैं सर्वाइव कर सकूँ? मैं नैक्सट पेशेंट नूं कदों जस्टिफाई करांगा? एक तो उहदा नुकसान करांगा जिहदे नाल मैं अटैच हो गया, एक जिहड़ा मेरा नैक्सट पेशेंट वेट कर रहा है मेरी हैल्प वास्ते उहदा नुकसान, एक मैं अपना नुकसान करूँगा। सो जदों भी तुसीं अटैचमेंट चाहो ना, बेस्ट थ्योरी हैगी है कि बिफोर यू एंटर इन टू एनी अटैचमेंट, पहला ही ये सोच दो कि इस तो डिटैच होने वास्ते अटैच हो रहा, यह मैं काम करन जा रहा, यह काम करके जो मैं वापस आना है तो उदों मैं इस चीज़ नूं नाल नहीं लैके आना, इस मसले नूं नाल नहीं लैके आना, इस मसले नूं उत्थे ही छड़ के आना। सो आ चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, अटैच टू गैट डिटैच, इहनूं कहिंदे डिटैचमेंट, डिटैच्ड अटैचमेंट, डिटैच्ड अटैचमेंट। सारिया सफरिंग, सारिया दर्दां साडियां इस करके है कि असी जदों अटैच होंदे हां तां असीं सोचदे हां बस इत्थों हुण सारी उम्र इहदे नाल ही रहना, डिटैच नहीं होना कभी। हाले कि ना अगला बंदा सर्वाइव कर सकता, ना तुसी सर्वाइव कर सकते हो, तुसी अपना भी उन्ना ही नुकसान कर रहे हो, अगले का भी उन्ना ही नुकसान कर रहे हो। जे तुसी 100% किसी चीज़ में अटैच हो जाते तो तुहाडा एक बिलीफ सिस्टम बन जाता है कि ये मेरी दुनिया की सब तो प्यारी चीज़ है, तो मैं एक मिनट भी अपना ओला नहीं कर सकता, मैं एक मिनट भी इस तो बगैर रह नहीं सकता। उहदी भी प्रोग्रेस रुक जाएगी, उहदी भी लाइफ रुक जाएगी, साडी अपनी लाइफ रुक जाएगी, एंड वी बोथ विल सफर। मैं कोडिपेंडेंस दे विच जिन्नी पेन देखी है ना, उन्नी मैं एडिक्शन च नहीं जे देखी। मैं तुहानूं सच्ची गल ये देखदा पिया कि कोडिपेंडेंट की पेन ज़्यादा हुंदी है एज कंपेयर टू एडिक्शन की पेन नाल, किन्नी खतरनाक चीज़ है। एंड उहदे च है की है कि मैं इन्ना अटैच हाँ अपने पेशेंट नाल कि उहदी वैलबींग नाल कि जे वह साह लैंदा तो मैं साह लैणा है, जो करदा पिया मैं उहदा ही एक रूप हाँ। तुसीं ठीक है, तुहाडे मन नूं जस्टिफाई हुंदा, पर इन दिस कंडीशन यू कैनॉट हैल्प यूर पेशेंट, यू विल रादर डिस्ट्रॉय यूर पेशेंट। एक बंदा उंज बीमार है, एक उहदे नाल रह रह के बीमार हो रहा, हुण दो बंदे बीमार हो गए, उहदा एक रिफलैक्शन पेगी, तीजा बंदा बीमार हो जाएगा, तीजे तो फिर चौथा बंदा बीमार हो जाएगा। सो इट स्प्रैड्स लाइक एनीथिंग, एंड फिर तुसीं मतलब बाहर निकलन दा तो रस्ता ही कोई नहीं है। फिर इहदा मतलब है वह कहिंदे कि वर्किंग ऑन मी फस्ट। हुण वर्किंग ऑन मी फस्ट का कॉन्सैप्ट कितों आया? वह भी इहदे चों आया कि अच्छा चलो ठीक है जी, मैं इस वेले मन लिया कि मैं भी बीमार हाँ, मेरे बच्चे भी बीमार है, मेरा हसबेंड भी बीमार है, हुण मैं इस वेले बच्चों की वेट करा, हसबेंड की वेट करा कि अपने तो काम करा। वर्किंग ऑन मी फस्ट का कॉन्सैप्ट इतों ही आया कि पहला तू अपने आप को डिटैच कर, तू अपने आप से काम कर, तू अपने आप को कायम कर, स्ट्रेंथ लिया, इमोशनली स्ट्रोंग हो, तू इस कॉन्सैप्ट समझ, फिर हौली हौली करके तेरा हसबेंड भी समझेगा, तेरे बच्चे भी समझणगे, एंड दैन यू विल हैव ए बिगर टीम, तेरी फैलोशिप डिवेलप होएगी। सो वर्किंग ऑन मी फस्ट इज़ द ओनली वन गोल्डन रूल जिहड़ा तुहानू यह सिखाता है कि तुसीं अटैच हो रहे हो फॉर ए परपज, परपज करके फिर डिटैच। तुसीं किसी जगह पर जाते हो, किसी मैरिज जाते हो, उत्थे अटैच हो गए, फिर तुसीं उत्थों मैरिज तो वापस आ जाते हो, अपने घर आ जाते हो, डिटैच हो गए। फिर तुसीं अपने घर तुहाडा चंगा लगता तुहानू, इहदा मतलब तुसीं डिटैच हो गए। जे तुहानू अपना घर नहीं चंगा लग रहा, इहदा मतलब तुसीं अटैच हो गए सी, डिटैच नहीं होए। हुण तुसीं अपने काम ते जाणा, हुण तुहानू घर दी याद नहीं आनी चाहीदी। हुण तुसीं काम तो जा रहे हो, फिर काम घर जा के अपने काम नूं विच मसले नूं ना लैके जाओ। बस इह ही एक जबरदस्त थ्यूरी है जिहड़ी तुहाडी स्किल जिहड़ी है उह हर रोज़ इंप्रूव हुंदी रहेगी, एंड हर रोज़ तुहाडी लाइफ बैटर हुंदी रहेगी। एंड मैं तुहानू इह दस देना कि एक कोडिपेंडेंट बंदा ना बहुत तकलीफ दे हुंदा है एक पेशेंट वास्ते, जदों पेशेंट ठीक होना चाहुंदा ना थोड़ा जिहा, जे आस पास कोई कोडिपेंडेंट बंदा है ना, वो पेशेंट नूं कदी ठीक नहीं होण देगा।
क्योंकि उसकी को डिपेंडेंसी खतरे च पै जाएगी। जे कल ठीक हो गया तो मेरा की बनेगा, मेरी तो सारी हैसियत ही ये नाल है, मेरी हैसियत ही ये नाल है, उन्हों की लगेगा कि इन कुछ हो ना जाए, क्योंकि जे इन कुछ हो गया तो मैनू भी कुछ हो जाना, उस तो पहला मैनू कुछ हो जाना। सो तुम देखो कि फीयर ये अटैच है, इट्स ऑल फुल ऑफ फीयर। असं इन प्यार कहने पर है फीयर है, ये ऑबसैशन है, ये फीयर है, ये प्यार कोई नहीं है। प्यार दे विच जिहड़ी चीज़ हुंदी है वो डिटैच्ड अटैचमेंट हुंदी है। जे तुसीं प्यार समझना है ना तो उसका मतलब सिर्फ हुंदा है कि तुसीं वैलविशर हो, तुसीं उस ते काम कर रहे हो, पर काम करके निपटा के फिर तुसीं अपने ते काम करते हो, फिर करते हो, फिर जानते हो, फिर कर लैंदे हो, जदों लोड़ पैंदी है कर लैंदे हो, जदों लोड़ खत्म हो जाती है फिर अपने जगह पर आ जाते हो। सो दैट इज़ द राइट प्रोसीजर। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ ये प्यार और रिस्पेक्ट का एक ना कॉम्बिनेशन है, और प्यार सिर्फ इस चीज़ को नहीं कहते कि जब हम अटैचमेंट कर रहे हैं, जब हम अपने आप को अपनी फीलिंग्स को डिटैच नहीं ना कर पा रहे तो ये प्यार जो है ना ये अब मतलब अब मैं क्या बोलूँ, ये ना प्यार बीमार हो गया है, ये प्यार ही बीमार हो गया है। प्यार है लेकिन ये बीमार प्यार है, मतलब जब हमारा दिमाग बड़ा बीमार होता है ना, ऐसे ही हमारे पेशेंट को बीमारी होती है ना, तो ऐसे ही हमारा प्यार भी बीमार हो जाता है। जब प्यार बीमार हो गया ना, प्यार ठीक कर सकता है लेकिन बीमार प्यार ठीक नहीं कर सकता, बीमार प्यार नुकसान दे सकता है। नहीं होती, जैसे आप बोलो कि आज अनीश नहीं आया, उसका मूड नहीं ठीक था तो मैंने नहीं जाना, कंडीशंस नहीं है, आपको जाना है, कंडीशंस है ही नहीं है, आपकी स्ट्रिंग्स इतनी नहीं है कि आपने देखना है कि आपका जाना ज़रूरी है, क्योंकि आपको एक और बड़ा काम करना है, उसके लिए आज को कैपेसिटी चाहिए। अगर आपके पास आज कैपेसिटी नहीं है, अगर आपका पेशेंट ठीक चल रहा है तो फिर तो शायद आपका जोर कम लगेगा, लेकिन एक दिन आपके पेशेंट को डिप करना है कभी ना कभी, तो तब आपकी स्ट्रेंथ कौन सी काम आएगी जो आप यहाँ पर आके सीख रहे हो। और ये छड़ दो कि कोई पेशेंट इस तरह का नहीं होता दुनिया जिन्होंने तकलीफा नहीं आदि, जिसका डाउनफॉल नहीं आता, हर एक पेशेंट का डाउनफॉल आना है, हर एक पेशेंट का रिलैप्स होना है, हर एक पेशेंट का कुछ ना कुछ इस तरह का जरूर जिंदगी आना है, जिदे वास्ते जे तुसी तैयार हो तो तुसी यूजफुल हो, जे तुसी नहीं तैयार तो तुसी उन्ना ही इंसल्ट कर दोगे, तुसी उहदा बिल्कुल मतलब वो रिलैप्स इन्ना नहीं खतरनाक होएगा, जो तुसी रिएक्ट करोगे ना उहदे नाल उह खतरा वध जाएगा। क्योंकि जे ये ना मेरे गल इतनी आँदी होंगी तो मेरी स्लो हीलिंग होनी हूँ, बिल्कुल मैनू कुछ हो रहा ना तो ये ना बीमार नहीं होंगी, कहती ओके ठीक है नींद आई है सो जाना तेन चीज चाहिए है ठीक है डिटैच, ये नहीं कि तेन घबराहट होगी तो मैनू भी होनी शुरू हो गई है, मैनू कुछ होना शुरू हो गया है, पैनिक होना शुरू हो गया है। नैचुरली डॉक्टर को एक पेशेंट आए दिल के दौरे नाल तो उनको दूजा एक होर आ जाए मैनू भी पै गया जे तो नाल एक तीजा आ जाए होर मैनू भी पै गया तो चौथा पे डॉक्टर कह यार मैनू भी होन दी घबराहट पे फिर और डॉक्टर बेचारा भी मतलब डॉक्टर भी सौखा नहीं हुंदा, तुसीं इह सोचो कि डिटैच होकर ही काम करना पैंदा, जदों तुसीं अटैच हो जाओ ना तुसीं पेशेंट का ट्रीटमेंट नहीं कर सकते, एट टाइम्स पेशेंट फील के डॉक्टर साहब एटीट्यूड है गल नहीं करते, वो इस करके नहीं करीदा कि बंदा अपने ते काम कर रहा होंदा कि बस इस तो बाद मैं गल नहीं करनी, ऐ मैं बाउंड्री नहीं क्रॉस करनी, जे बाउंड्री क्रॉस की तो मेरे पेशेंट का नुकसान हो जाएगा, उहदा भी एक कॉन्सैप्ट है बड़ा। डिटैच करना बहुत जरूरी है, मैं तो कह के बीमार प्यार ते असली प्यार च फर्क देख लो, बीमार प्यार है कि बस मैं मेरा मुझ में कुछ नहीं सब कुछ तेरे पीछे ही मैं मिट जाना, पर प्यार हुंदा है कि हाँ तुम ही है ठीक है यू आर गुड इनफ बट
लैट मी डू दिस वर्क, मैनू अपना पेंडिंग काम भी तो कर लैन देना। हुण बच्चे नूं दुध पिया तो उन्हें कहा भी बह जा तू, हुण रोई ना दो घंटे, हुण दो घंटे मैं अपनी रसोई तो साफ करना, भांडे साफ करना कि मैं तेरे नाल ही चमड़ी रहा। हुण सारा दिन जे माँ बच्चे नूं लैके अपने ढिड ते ही लेटी रहे, कोई काम ना करे, तो फिर की होएगा, वह बच्चा डिवेलप होएगा ठीक नहीं ना, ठीक होएगा। हम देखो ना इन्होंने किन्ना वड्डा काम किया, वन वर्ड एंड चेंज हर लाइफ। इन्होंने बड़े रीज नाल कहते कहते आई एम द सैकेंड मदर, आई हैव थ्री किड्स। मैं क्या जी मदर अगे बथेरी एक है, वो बाबा स्ट्रोंग लेडी हैगी है, वी डोंट नीड अ सैकेंड मदर, वी जस्ट नीड ए रोमेंटिक एंड लविंग वाइफ। जे रहना है तो रोमेंटिक से लविंग वाइफ बन के रहो, मदर बन के ना रहो। उस दिन ही इन्हें गल समझ आ गई, स्ट्राइक करती, एंड ही इज़ देयर जस्ट बिकॉज ऑफ, ही इज़ इन आर्बिटेट जस्ट बिकॉज ऑफ दिस वन वर्ड। बहुत फर्क पै गया थोड़े, तो इन्ना फर्क पै गया, आई नैवर थॉट कि मैं कभी कर सकूँ। तुम तो इन्ना पैंपर करते सी ना, वो भी आराम नाल गोदी च पे पैंपर करी देते। नेचुरली जो तुम अपने काम करने जाते हो, कोडिपेंडेंसी घट जाती है।